फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको F6 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिबूट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ऑप्शन टैप करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है तो ये पेज आता है, इसे ओके करना है तो आपका कैच के सामने डेटा 0 हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो छोटा सा माइक होता है ना, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। होता क्या, माइक में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू करके मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। नीचे सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब इस पेज में आपको ये सिक्योरिटी अपडेट का ऑप्शन दोबारा टैप करना है तो आपको जो है ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार और रीसेट आपको लिखना है। नीचे आपको ये ऑप्शन मिलता है फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। अब इस पेज में आपको नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।